हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारी वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं दूध का काढ़ा। मतलब खांसी-ओसी का इस समय समय चल रहा है, तो इसके लिए दवा-ववा काम नहीं कर रहा है, तो इसके लिए हम काढ़ा बनाने जा रहे हैं दूध का, मतलब दवा बनाने जा रहे हैं। जैसे कि काढ़ा बनाने के लिए ले लेंगे छुआड़ा, थोड़ा-सा अदरक ले लेंगे, सौंठ ले लेंगे, जीरा ले लेंगे, चीनी ले लेंगे और अपना अदरक ले लेंगे और थोड़ा-सा काजू, सबको एक और हल्दी, सबको एक मिक्सर में पीस के खूब अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। उसके बाद उसको जो है हम उसको भूनेंगे। भूनने के बाद जब हमारा भुना जाएगा, फिर उसमें ज़रा-सा पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद उसको जो है पकाएँगे। जब पानी हमारा थोड़ा-सा उस पक जाएगा, जितना आइटम हम डाले थे, हमारा जो भी उसमें जो डाले थे वो, उसके बाद दूध उसमें डाल के पकाएँगे। पकाने के बाद जो है उसको एकदम अच्छे से तैयार कर लेंगे। जब हमारा पक जाएगा अच्छे से, फिर उसके बाद आगे वीडियो को आगे बढ़ाते हुए आइए आपको दिखाते हैं कैसे करते हैं। दूध दिखाओ। हेलो, ये देखिए दोस्तों, दूध हमारा उबलने वाला है और इसको अच्छे से उबाल कर एक साइड में कर लेंगे। देखिए दूध हमारा उबल गया है। अब इसको पकाएंगे खूब अच्छे से। अभी धीरे धीरे थोड़ा पकेगा। ये हमारा दूध पक गया है। अब दूसरा आगे का प्रोसेस करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। देखिए दोस्तों, ये अच्छे से पक गया है मेरा दूध। ये गाय का दूध है। देखिए दोस्तों, जो ये हम काढ़ा बनाने वाले हैं, क्या क्या हमारा लगेगा उसको अच्छे से बनाने के लिए। थोड़ा सा काजू है, थोड़ा सा छुआड़ा, थोड़ा सा किशमिश और सौंठ और बादाम, थोड़ा सा अदरक और गड़ी। इसको अच्छे से पीस कर इसको तैयार कर लेंगे। खूब अच्छे से बारीक से काटने के बाद मिक्सर में डाल के उसको तब पीसिएगा। देखिए दोस्तों, इसको खूब अच्छे से मिक्सर मशीन में पीस लिया गया है, बारीक एकदम। और फिर हम अब गैस जलाने वाले हैं। कढ़ाई रखेंगे गैस जला के, उसमें अच्छे से इसको पहले थोड़ा तेल लाएंगे। डालो। थोड़ा सा तेल लेंगे और अच्छे से गर्म हो जाए थोड़ा सा, उसके बाद फिर थोड़ा सा जीरा डालेंगे। ज़्यादा नहीं, थोड़ा, क्योंकि हमारा दूध आधा लीटर है। जैसे थोड़ा सा ये लाल हो जाए, उसके बाद मसाला डालकर भूनेंगे।
धीमी आंच में इसको पकाएंगे खूब अच्छे से। अब हम हल्दी डालने वाले हैं ज़रा सा, एक चम्मच, छोटी चम्मच से। दोस्तों थोड़ा सा हम पानी डाल के इसको खौला रहे हैं, पका रहे हैं। दोस्तों इसमें थोड़ा पानी डाल के इसको पतला किया गया है और अब जो है हम दूध डालेंगे इसमें। ये हमारा दूध है, आधा लीटर। इसको पहले गर्म कर लिया था, पहले से ही एक साइड में कर लिया दूध। अब इसको दूध पूरा डाल देंगे। इसके बाद इसको खूब अच्छे से पकाएंगे, फिर उसके बाद इसको ढका जाएगा। अब इसको मध्यम आंच पे पकने के लिए थोड़ा देर के लिए हम लोग छोड़ देंगे। देखिए दोस्तों ये हमारा बॉयल हो चुका है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे दूध के हिसाब से, और ये चीनी डाल दिए। इससे थोड़ा सा मीठा मीठा रहेगा तो खाने में काफ़ी टेस्टी लगेगा। और हम इसको रोटी से भी खा सकते हैं और चाहे तो गिलास में लेकर पी भी सकते हैं। और इसका विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा कि इसको जो है अगर रात में सोते समय एक गिलास पिएंगे और पीने के बाद पानी नहीं पिएंगे तो काफ़ी सुबह हेल्दी महसूस करेंगे, काफ़ी आपको फुर्ती महसूस होगा। दोस्तों जब इसको पकाते हैं तो पकाते वक्त एक विशेष ध्यान रखना चाहिए कि ये जब हम लोग पकाएंगे तो अपने आप इसे गाढ़ा होने लगेगा। पतला रहेगा, गाढ़ा होने लगेगा। चाहे तो आप पतला का पानी डाल देंगे या थोड़ा दूध बढ़ा देंगे, उससे भी पतला हो जाएगा, पतला पीना चाहें तो। लेकिन हम लोग को थोड़ा ज़रूरी है, इसलिए गाढ़ा ही हम लोग पीते हैं। जैसा कि वीडियो में आप लोग देख रहे हैं दोस्त, हमारा जो है काढ़ा तैयार हो गया है। कम से कम 15 मिनट पकाते हैं और हम 15 मिनट पकाए हैं। आप लोग भी 15 मिनट पकाइएगा, 15 से 20 मिनट, इससे ज़्यादा नहीं तो एकदम कम हो जाएगा, एकदम गाढ़ा हो जाएगा, पीने लायक ही नहीं रहेगा, कुछ बचेगा ही नहीं। थैंक यू सो मच हमारा वीडियो देखने के लिए। अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर कुछ लिख कर बताएं ताकि हम ऐसा कुछ अगला वीडियो बना सकें। जय हिंद, जय भारत।